हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल पुष्पलता किचन को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको नेक्स्ट रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले। फ्रेंड्स, आज मैं बनाई हूँ पनीर भुर्जी सैंडविच, जो कि बहुत ही हेल्दी सैंडविच है, प्रोटीन रिच है और बच्चों के लिए तो बहुत ही हेल्दी है। टिफ़िन में भी आप दे सकते हैं, टिफ़िन रेसिपी भी है। तो मैं 2 इन 1 आपको बताऊंगी। मैं पहले पनीर की भुर्जी बनाऊंगी, फिर मैं इसका सैंडविच बनाऊंगी। तो चलिए बताती हूँ कैसे मैंने बनाया है। आगे का नेक्स्ट प्रोसेस में चलती हूँ। पनीर भुर्जी बनाने के लिए मैंने ये सारी सामग्री ले ली है। अब मैं आगे बनाती हूँ भुर्जी को। तो फ्रेंड्स, मैंने कढ़ाई रख दी है, उसके अंदर मैंने जीरा ऐड कर दिया है। जीरा मेरा अच्छे से भुन जाएगा, फिर मैं उसके अंदर जिंजर ऐड करूँगी। और सब ऑप्शनल है जिंजर, अगर आपको पसंद है तो आप ऐड कीजिए, नहीं तो नहीं ऐड कीजिए। तो और हमें अच्छा लगता है तो मैंने ऐड किया है इसके अंदर। तो इसको अच्छे से हम भून लेंगे। इसको भूनने के बाद मैंने जो 1 ऑनियन चॉप किया है उसको मैं ऐड कर लूँगी। तो ऑनियन ऐड मैंने कर दिया है। अब इसको मैं अच्छे से भूनूँगी। अच्छे से भुनने के बाद तो देखिए फ्रेंड्स, मेरी ऑनियन भुन रही है। और अब मैं इसके अंदर थोड़ा साल्ट ऐड कर दूंगी ताकि अच्छे से ऑनियन के अंदर भी चला जाए साल्ट और ऑनियन हमारी अच्छे से भुन जाए। अब इसके अंदर मैंने पिंच हल्दी ऐड किया है और बहुत अधिक नहीं ऐड करना है, बस थोड़ा सा कलर के लिए अच्छा लगे। इसके बाद मैंने कैप्सिकम को ऐड कर दिया है और कैप्सिकम ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डालिए, नहीं पसंद हो तो नहीं डालिए। क्योंकि बहुत बच्चे हैं जिनको कैप्सिकम नहीं पसंद होता, पर मुझे मेरे बच्चों को बहुत पसंद है, इसलिए मैंने ऐड किया है और इसको कवर कर। अब मैंने टोमेटो ऐड कर दिया है, उसको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी, टोमेटो को भी। और मिक्स करने के बाद इसको मैं एक बार फिर से कवर करके पकाऊंगी, थोड़ा गल जाए अच्छे से मेरी सब्जियां। और सब्जियां आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हैं। अभी वापस इसके अंदर मैंने ओपन करके मैंने धनिया पाउडर, उसके बाद मैं इसके अंदर जीरा पाउडर ऐड करूँगी। आप अपने टेस्ट के अनुसार इसको ऐड कर सकते हैं अगर आपको कम अधिक करना हो। और चिली भी आप अपने अनुसार ऐड कर। मैंने बहुत अधिक नहीं। अब मैंने जो पनीर लिया था उसको मैंने ग्रेट कर लिया है। ग्रेट करने के बाद इसके अंदर मैंने ऐड कर लिया है पनीर को। और अब इसके अंदर मैं स्वाद के अनुसार नमक ऐड करूँगी। नमक हमने पहले भी ऐड किया है, तो उसका हमको ध्यान रखना है, उसी के अनुसार हम ऐड करेंगे ताकि ज़्यादा कम नहीं हो। और फिर मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद इसको थोड़ी देर कवर करूँगी, फिर 2-3 मिनट में इसको अच्छे से पका लूँगी। फिर उसके बाद मैं गैस बंद करूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरा पनीर भुर्जी रेडी है। अब इसके अंदर मैं कोरिएंडर को ऐड करूँगी। मैंने कोरिएंडर ऐड कर दिया है। कोरिएंडर को भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। कोरिएंडर ऐड करने से भी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और देखिए कितनी अच्छी भुर्जी बनी है, कलरफुल, एकदम बढ़िया और हेल्दी, प्रोटीन रिच भुर्जी। अब इसके ऊपर मैंने हाफ़ लेमन जूस ऐड किया है। और ये भी ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो ऐड कीजिए, नहीं तो नहीं ऐड कीजिए। पर अगर आप ऐड करेंगे तो अच्छा फ्लेवर आएगा। अब मैंने ये सर्व कर लिया है भुर्जी को बाउल में, और इसको सर्व कर लिया है मैंने। देखिए मेरी भुर्जी रेडी है। और अब मैं इसके बाद ये आपकी ओवन रेसिपी कंप्लीट हो गई है। और अब मैं इसका भुर्जी का मैं सैंडविच बनाऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी बनी है। तो भुर्जी ये मैंने ब्रेड लिया है, स्लाइस ब्रेड ले लिया है मैंने। और ब्रेड के ऊपर मैं थोड़े से ऑयल या अगर या मक्खन या ऑयल, जो भी आपको बटर लगाना हो लगा सकते हैं। तो मैंने दोनों साइड से एक साइड से लगा लिया है और एक साइड पे मैंने पनीर भुर्जी को रख दिया है। अब पनीर भुर्जी के ऊपर मैंने ये दूसरी ब्रेड मैंने इसके ऊपर रख दिया है। अब इसको मैं सैंडविच मेकर में रख दूँगी। और मैंने रख दिया सैंडविच मेकर में। अब मैं इसको बना लूँगी और फिर मैं सर्व करती हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरा सैंडविच रेडी है, हेल्दी सैंडविच, प्रोटीन रिच सैंडविच।
और ये बच्चों के लिए और टिफ़िन बॉक्स में रख सकते हैं आप, स्नैक के रूप में, ब्रेकफास्ट के रूप में, कभी किसी रूप में आप इसको यूज कर सकते हैं। तो देखिए मेरा ये कितना अच्छा कलरफुल टेस्टी, देखते ही मन हो जाए खाने का, ऐसी रेसिपी है ये। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और अगर आपको पसंद आती है तो आप मेरे को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा। और फिर मिलती हूँ मैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।